Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. السلام علیکم خواتین و حضرات, شروع کرتے ہیں آج کا حسب حال. میں ہوں آپ کا میزبان جنید سلیم. ناظرین, آج ہم بات کریں گے عید کے موقع پہ لگنے والے ناکوں پر, اور ہمارے مہمان ہیں ہمارے ایس ایچ او اور ان کی ٹیم. بہت شکریہ جنید صاحب, آپ نے ہمیں اپنا معافی الضمیر بیان کرنے کے لیے یہاں بلایا, بہت شکریہ آپ کا. بات یہی کرنا چاہ رہے ہیں ایس ایچ او صاحب کہ برس سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عیدین کے موقع پہ آپ ناکے لگا کے عوام کا جینا دوبر کر دیتے ہیں. موقع آپ کے پاس یہی ہوتا ہے کہ جی لا اینڈ آرڈر, تو عوام کو تو تنگ نہ کریں نا ناکوں کی شکل. جنید صاحب, مسئلہ یہ ہے کہ عید کے نزدیک صرف اس لیے ڈیوٹی بڑھا دی جاتی ہے, اور اس لیے ناکے لگا دیے جاتے ہیں, اور اس لیے چیٹنگ شروع ہو جاتی ہے کہ آپ بھی جانتے ہیں کہ دہشت گردی, اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے, ہمارے ملک میں کس طرح سرائط کر گئی ہوئی ہے. دہشت گردی اپنی جگہ, لیکن یہ حقیقت بھی اپنی جگہ درست ہے, اور آپ لوگ بھی نجی محفلوں میں کم از کم اس بات کا ادراک کرتے ہیں کہ یہ تو جو آپ کے بالائی افسر ہیں وہ بھی ڈھکے چھپے لفظوں میں ہی صحیح آپ کو اجازت دے دیتے ہیں کہ چلو عید آئی ہوئی ہے ناکے لگا لو. ناکے لگانے کا مطلب آپ بھی جانتے ہیں. اور سر خدا دا واسطہ جی کی کر رہے ہو, ڈھکے چھپے لفظوں میں کہہ رہے ہو تو ساری سمجھ آ رہی ہے کہ میں تو اندر سے نہ کرو انجی, کیوں میں مروانا جی. بات اصل میں یہ ہے جنید صاحب, اصل میں ہوتا یہ ہے کہ تہوار جب نزدیک آتے ہیں نا جی, تو ٹیررسٹ بھی ہیں جو ہیں وہ بھی اس لیے ذرا تھوڑا سا فعال ہو جاتے ہیں کہ تہوار میں اللہ نہ کرے کوئی اس طرح کی واردات ہو تو پھر ذرا شور زیادہ پڑتا ہے. اچھا, بھتے کا عیدی کا بھتے سے کوئی تعلق؟ نو, کوئی تعلق نہیں. کی کرن رہے ہو؟ کوئی تعلق نہیں جناب. اچھا, کوئی تعلق نہیں ایسا. آپ یقین مانیں ہم تو اللہ کے فضل سے خدمت کر رہے ہیں عوام کی. کون سی خدمت میرے بابو, میں سرگود سے چلا ہوں. یہ لار پہنچو جب شاہپور کانجنا منڈی میں, تیرا ناکوں پر رشوت دینی پڑ گی. سرگودوں چلے تھے آدھے تری پنیا ملیے کیون خدمت کریے تری ہوں یہ لگا تھا کہ سرگودیوں میں جدو چلے تھا تو میں 6:30 اڑتا تھا, پیدل ٹوٹ کے 3:30 اڑتا رہ گیا. کیڑی تیری خدمت کری ہوئے آپ دو تیرے والی لے کے تو بکرے آئے ہیں اگر تو سارے پیو تو سان کیتا تو اپنے سے لے کے آئے تھے بیچنا سے آئے تینوں پھڑ لے آئے تو شکر کر تیک دی بستی ہے ایڈا کا بندہ پھڑنا. صدیق صاحب میری بات سنیں, دیکھیں یہ اپنا بزنس کرتے ہیں عید کے موقع پہ, پورا سال یہ لوگ بکرے پالتے ہیں, خرید و فروخت کرتے ہیں, آخر میں آ کے ان کے لیے اگر آپ تھوڑا سا ان کو فسیلیٹیٹ کر دیں. یہ عام شکایت ہے کہ ہر شہر سے ہمیں یہ شکایت ملتی ہے کہ پولیس جو ہے یہ بکرے کے بپاریوں کو تنگ کرتی ہے, رشوت مانگتی ہے. وہ جنید صاحب کوئی رشوت نہیں مانگتی, نہ ہی اسی نے تنگ کر دیا. ناکے لگائے ہوتے ہیں آپ نے منڈیوں کے باہر. سر ارض تو سنیں, ارض تو سنیں, یہ بکرے نہیں ہیں, یہ بکرے نہیں ہیں, خدا کے لیے ذرا غور کریں. یہ نوٹ ہے, نوٹ جو سڑکوں پہ اور منڈیوں میں بکھرے ہوئے ہیں. ڈاکوؤں کو پتہ ہے, ڈاکوؤں کو پتہ ہے کہ یہ نوٹ کھل رہے ہوئے سارے. ہر دوجے دن ڈکیتی ہوندی ہے انہاں دی منڈی چ, اوتھے پھر ڈیوٹی نہ دئیے تے اور کی کریے دسو. ڈیوٹی دے نا, رشوت تو نہ مانگے ان بیچاروں سے. او سر ڈیوٹی دین دے, بکواس کردا رشوت دے تے کلو کنے کنے مگے تے کو رشوت ہوئے. رشوت کیوں نہیں مانگی؟ یہ جو چھوٹی بکری کے منہ والا بیٹھا ہوا, یقین کرنا اس نے کہا تھا کہ سچو کے لیے دو بکرے دے دو اور فی بکرا 1000 روپے رشوت بھی دے دو. بکواس کرنے سچو واسطے میرے سے نہیں مانگ رہے دو بکرے؟ تو پوچھو سے آپ کے سامنے ہے. کل طاہر القادری صاحب کا جلوس سی, میں مار مار کے پوچھے, میں جلوس آیا کہ ہوں آ جائے بس. تھوڑی دیر بعد میں ویکھیا نام مراد نے انارا کا جوس منگا لیا. عیدین کے موقع پہ جو ناکے لگتے ہیں وہاں پر جو موٹر سائیکلوں کو روکا جاتا ہے, گاڑیوں کو روکا جاتا ہے, شہریوں کو روکا جاتا ہے, بپاریوں کو روکا جاتا ہے, اس کا مقصد جو ہے وہ صرف
ईदी लेना होता। जुनैद साहब चेकिंग ट्रक रोकी जाए रिश्वत इल्जाम ला लेते हैं, खुदा का वास्ता नहीं, माशाल्लाह जर्नलिस्ट हो, खुद ना सोचो। कुछ दिन पहले फ्रूट वाले ट्रक के बम चल गया है, बकरे वाले ट्रक से नहीं चल सकता, बकरे के बम डिस्पोजल स्क्वाड च लगे होंगे। तो भाई जी बम चेक करो ना, इस भाई ने दो बकरे ट्रक से खुद उतारे। लत्ता ना तोड़ दिया मैं तेरिया, बकवास कर ले, इन्हें कद ली तेरे को मंगने बकरा ना मुरादा। अब देखो जनाब जरा अगे हो, अगे हो, सलूट कर, सलूट कर। सर देखो जरा चेकिंग ट्रक के वड़े है, किसी बकरे ने यदि शक्ल वेख के कोई भुलेखा खाधा तो मगर मगर आ गया। हालांकि ने आवाज भी मारी है कि बकरे बैठे चले जा, मैं तेरा कुछ नहीं लगता। वो बकरा आ गया पीछे, तो उन्हें बकरा ही नहीं लाया। का खौफ करे, बकरे भी आपके पीछे खुद चल के आ जाते हैं, मोटरसाइकिल वाले भी खुद आ जाते हैं, गाड़ियां भी आपके पीछे चल, नोट भी 5,000 के आपके पीछे खुद चल के आ जाते। नोट भी मंगे सही है? नहीं जनाब, फ्रूट मारो ना लू, फ्रूट रहने दे, खुदा हद होती है। तुम्हारे सामने दस रहे, कोई नोट नहीं मंगे सर, बकरा एक ट्रक तो थले जरूर उतरे है, इन्हें कहता नहीं इन्हें लाया। रजिया तू नहीं खिलौंदी, सस्पेंड हो गई है। नहीं नहीं, वो मैं ईद की शॉपिंग के बारे में सोच रही थी। बह जाओ थले। अच्छा जी, रोटी खान दिया दूरों लगता इजतमाही रोटी खुली की करने पे पुटे। मैं एक गल मुकाना, तू दूजी नवी खोल लेने। खैर जुनैद साहब इतने को पुछो, जो कहता मेरे को बकरा मंगिया सी, इस नामराद नु जरा ये पूछो कि गवर्नमेंट ने जो मुख्तस कीती है एक जगह बकरे मंडी बनाती है, एक क्यों सड़क ते बकरे खलार के बेच रहे सी, गंद ने पाया है, ट्रैफिक ने ब्लॉक कीती है, इनु फड़िए ने तो और की करिए। मैं इन्हें भेजा, मैं जाओ फौरन फड़ के लिया, अगे लग के दौड़िया रे जुल्फी और गए ले अगे लग के नसे है। जुनैद साहब तुहानू पता है कि पुलिस दे अगे लग के नसना, ओए होए होए ये नसिया है, बकरा ही रल गया, पता नहीं लग रहा हूं बकरा केड़ा थे केड़ा। फिर जुल्फी साड़ा काम आया। अच्छा, जुल्फी गया, फिर अरकां दे भार बकरियां दे थले लत्तां दे विच होई, लभ के लिया, खिंच के लिया, धू के लिया। कोई ट्रैफिक जाम नहीं हुई, मेरे बकरे सदाए हुए हैं। अच्छा, मेरे इशारे के बगैर तो कोई बकरा सड़क पे जाता ही नहीं। अच्छा, सदाए हुए एडे तू बांदर बेचण आया है, बकरे केड़े सदाए ने तू। जुनैद साहब जेडे लोग ने ना जेडे पिंड चो आते ने बकरे बेचने वास्ते, तुहानू चंगा भला पता है, आके शहर का निजाम धर्म भरम कर देते। अच्छा यार, आप लोगों में भी तो इल्जाम है ना कि आप लोग जानबूझ के वो जो एक मामूली सा टैक्स होता है, पर्ची की रकम होती है मंडी की, उससे बचने के लिए और मुंह मांगे दाम वसूल करने के लिए दानिस्ता तौर पे आप बाहर बकरे बेचते हैं, जिससे ये मसाइल पैदा होते हैं। जिसकी तरह वैसे जो देखो तुसी, ये देखो मंडी जाते हैं उसे दे देते हैं, उसे पर्ची के पैसे दे देते हैं और आपको नहीं देते। नहीं मेरा मतलब है कि उसे दे देते हैं, देखो जरा उसे दे देते हैं और हमें नहीं देते। आपकी सना इस कुर्सी पे पूरी नहीं आएगी, ये तुसी छड़ दियो, सना अपनी जगह बना लेंदी है। 3 महीने होए साडे थाने च नूं आया, इहने थाने च भी जगह बना ली है, थाने दे सारे अमले दे दिल च भी जगह बना ली। क्योंकि सियाने कहिंदे ने झूठ बोलिया मुंह ते रौनक नहीं दिंदी। तुसीं इहनूं कहो तुहानूं सड़क पार करके विखावे, ये नहीं सड़क पार कर सकदा, बकरियां दा की हाल होएगा। वाकई ट्रैफिक नूं धर्म भरम कर दिंदे ने, चलो धर्म कर दिंदे ते गुजारा होंदा, ये नाल भरम भी करी जांदे। यकीन मनो हर बच्चा मोटरसाइकिल ते गड्डी लेके इंज सड़क ते चढ़िया सी, इंज सड़क ते चढ़िया सी, अल्लाह माफ करे, जिवें खरबूजे ते छिलणा ते मक्खियां नहीं चढ़ियां होंदियां। मेरी बात सुने, समझ नहीं सी आ रही कौन किधर नु जा रहे है। जब आप रोकना चाहते हैं ना मोटरसाइकिल वालों को, तो आप रोक भी लेते हैं, लेकिन जब आपकी नीयत में ये होता है कि आज मौका अच्छा है, तो फिर आप उस काम पे लग जाते।
ਉਹ ਜੀ ਅਸੀਂ 14 ਅਗਸਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਕਦੇ ਕਿ ਹਰ ਤਗੜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਹਰ ਨਾਮਰ ਆਦਮੀ ਦਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਬਾਹਰ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਾਂਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪੌਣੇ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਡਾਂਸ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਆ ਗਏ ਹੈ ਯਕੀਨ ਮੰਨੋ ਮੈਂ ਲਿਬਰਟੀ ਚ ਦੇਖਿਆ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖੜਾ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਐਸੇ ਸਟੈਪ ਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਹਾਏ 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 ਮੈਂ ਕਿ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਾਂ ਖੁਦ ਹਿੱਲ ਰਿਹਾ ਕਰ ਕੀ ਇਤਨਾ ਅੱਛਾ ਉਹਨੇ ਡਾਂਸ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਬਜਾਏ ਉਹਦਾ ਚਲਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਮੈਂ ਖੁਦ ਪੱਲੇ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾਨ ਦਿੱਤਾ आपके थाने का डिसिप्लिन बहुत खराब है देखिए आपने खड़े होके एसएचओ ने डांस किया है और थाने के किसी बंदे ने किसी हमले के किसी रुकन ने ताली भी नहीं बजाई म्यूजिक भी नहीं बजाया बस सर तुम की दसा पूरा अमरा मेरा या जट जे या राई जे असाई बीजी तो अलावा इन्होंने आंदा ही कुछ नहीं वो बाट साहिबा बैठी है बाट साहिबा पता नहीं लस्सी पी के सुते है बेटे तू भी जा देना सी कि तेरा भी ढोल गिल्ला होया है सर जी तुहानू पता मेरी तो फैमिली बड़ी सख्त है ਮੇਰੀ ਤੇ ਆਪਣੀ ਬਰਾਤ ਉੱਤੇ ਵਾਜਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੱਜਿਆ ਸਰ ਤੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਤੇਰੀ ਸੱਸ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੱਜਿਆ ਸਰ ਜੀ ਸੱਸ ਫੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਸੈਡ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਵਜਾ ਲੈਂਦੇ ਇੰਨੀ ਅਕਲ ਕਿੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੀਕ ਜੀ ਜੀ ਸਰ ਜੀ ਸਰ ਬੇਟੇ ਤੇਰੀ ਬੈਂਡ ਤੋਂ ਹੁਣ ਥਾਣੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਹੋ ਗਈ ਏ ਜੀ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਵਜਾਉਂਦੇ ਹੋ ਸੈਡ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਤੁਹਾਡੀ ਆਈ ਮੈਨੂੰ ਆ ਜਾਏ ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਦੀਮ ਸ਼ਬਨਮ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਚੈਨਲ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਡਾਲਾ ਹੀ ਸਮਝਿਆ ਬਸ ਸਾਗਾ ਤਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਿਰੇ ਚੜੇ ਜੁਨੈਦ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੇ ਯਕੀਨ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੱਗ ਬੰਨ ਕੇ ਵੱਖਰੇ ਹੀ ਮਦਰਾ ਜਿਹਾ ਅਲਾਉਦੀਨ ਬਣੇ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨਾ ਮੁਰਾਦ ਉਸਕੀ ਜਾਨ ਜੋੜੇ ਵੈਸੇ ਆਪ ਆਪਣੀ ਕਾਰਗਰਦਗੀ ਕਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਤੋ ਲੇ ये पंजाब में सिर्फ 2470 से ज्यादा मवेशी चोरी की वारदातें हो चुकी है ये है आपकी परफॉर्मेंस ईमानदार हाँ जी दसो मैं भी कल तो दुखी होया क्यों सर दो नवे कजले लेले खरीद के घर बन के आया सारी मैं पिंड हाँ कल मैं भरजाई ढाडी ने फोन करके दसिया दोवे बकरे को खोल के लै गए सदा सोचे कि जिसने एसएचओ के छतरे चोरी कर लिया वो क्या होगा वो एसएचओ तो बड़ा ही अफसर होना फिर वो या करो वैसे अजीब बात है आपके बकरे भी चोरी हो गए वो जी एसएचओ के बकरे के मोड़े से फुल लगे होंगे ने या उसके पीछे दो बकरे बंदूक फड़ के जान रहे होंगे ने या चोर केड़ा आके बकरे को पूछता है कि बकरे तू किदा बकरा है ना उन्हें पूछना है तो ना बकरे ने को दसना है चोर तो ऐसे खोचल होंगे ने जनैद साहब बकरे नु घा वहा के मगर लग लै जांदे ने घा ते इनू वहाओ ते मगर लग जांदा है बकरा तो फिर बकरा होता है कोई अकल वाली बात करे ये क्यों जाएगा घास के पीछे ओ जी घा छड्डो कोई खाने वाली शै वहाओ ओदे मगर टुर पैंदा ने एक करी सी दोवे जने डाकुआं दे मगर लगे आ मोटरसाइकल ते बैठे बड़ी तेज चेजिंग हो रही सी ओ एक मोड़ आया है डाकू सजे हथ मुड़ गए ने एक अगे शिकाली वाली ट्राली जान डई सी ओ खब्बे हथ मुड़ी है पुट्टे ने खब्बे हथ मोड़ लिया मोटरसाइकल ओ मैं कहा डाकू सजे हथ कहड़े ना मुरादा शिकाला वेख के खब्बे हथ हो गए कहते साहब जी तुसी मेरा शिकाला वेखण दे ओ शिकाले च मैनू इक गोंगलू भी नजर आन डई ओ सर जी मैं गोंगलू दी वजह नाल ओदा पिछा नहीं सी कीता ट्राली वाला इशारा तोड़ गए सी बहुत अच्छा मैनू शेर सुना एक छोटा सा वक्फा हमारे साथ रहिएगा जनैद तुम तो चीन गए हुए हो लाजमन उधर तुमने दीवारें चीन भी वेखी होगी तुम्हें दीवारों पे चढ़ के वाजन लगाने का बड़ा शौक है तो ये जो दीवारें चीन है ये बहुत ही बड़ी है सुना है मैंने बहुत ही बड़ी बहुत ही बड़ी ये भी सुना कि चांद पे जो लोग गए थे उनको जमीन पे सिर्फ एक चीन नजर आई थी वो दीवारें चीन थी यार ये ऐसी बात मशहूर हुई है कि खला या चांद में जाके जब जमीन की तरफ खला नवर देखते हैं तो उनको सिर्फ दीवारें चीन नजर आती है बिल्कुल गलत बेसलेस बात है ऐसा मुमकिन भी नहीं है क्यों दीवारें चीन नजर आई क्योंकि दीवारें चीन
कोई वॉल्यूम में तो बहुत बड़ी नहीं है ना, ऊंची भी इतनी नहीं है, तो क्यों नजर आएगी? लंबाई में बहुत ज्यादा, लंबाई में हाँ, ये उसका एजाज है दीवार चीन का, ग्रेट वॉल ऑफ चाइना का, कि वो इंसानी हाथों से बना हुआ दुनिया का तवील तरीन स्ट्रक्चर है, लंबा तरीन है। सुना पूरे चाइना पे है, पूरे चाइना के? हाँ, चाइना के कमोबेश 14 इलाकों या सूबों से ही गुजरती है। अच्छा, दीवार चीन के हवाले से एक और मिथ या गलत मफरूजा ये है कि इसकी तामीर में 10 लाख से ज्यादा मजदूर हलाक हो गए थे। जाहिर है कि इतने बड़े प्रोजेक्ट में मजदूरों की हलाकत हुई होगी और वो दफन भी वहीं कर दिए गए होंगे, लेकिन इतनी बड़ी तादाद जो है ये एग्जैजरेशन है। अच्छा जी, ये कितने को मील लंबी होगी? अब अगर आप दीवार चीन के मुख्तलिफ फैक्ट्स पे गौर करें तो आप एक नतीजे पे पहुंचते हैं। इससे पहले भी हमने अपने ये इसी सेगमेंट में स्टैचू ऑफ लिबर्टी का जिक्र किया था, हमने एफिल टावर का जिक्र किया था, तो बाज फैक्ट्स जो है वो अनचैलेंजेबल है, वो बिल्कुल मुसद्दका फैक्ट्स है। अगर आप दीवार चीन के आदादो शुमार पे या फैक्ट्स पे गौर करें तो आप इस नतीजे पे भी पहुंचते हैं कि यूरोपियंस और अमरीकी जो है वो अपनी हिस्ट्री के हवाले से बहुत टची है, दूसरी तरफ जो एशियंस है वो कोई बहुत ज्यादा जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करते, इसीलिए दीवारें चीन के बहुत सारे फैक्ट्स जो हैं वो तजादात का शिकार है। तुमने लंबाई की बात की है तो लंबाई के हवाले से भी मेरा ख्याल गालबन 2012 में जाके उसकी हतमी लंबाई सामने आई है और वो 21,196 किलोमीटर लंबी है। बोले, बोले, अच्छा बोले। ये जो तस्वीर इस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रही है ये भी हाल ही में सामने आई है, ये दीवारें चीन का एक हिस्सा है जो साहिल समंदर पर खत्म हो रहा है, लेकिन दीवार चीन का वो हिस्सा जो बीजिंग से जुड़ा हुआ है या जो आमतौर पे सयाह जिस दीवार चीन पे जाते हैं उसकी लंबाई 327 मील है। अच्छा, ये जो तस्वीर है इसमें वो गौर करो, वो जो आखिरी बुर्जी नजर आ रही है, आमतौर पर सयाह यहां तक जाते हैं और यहां से फिर वापस आ जाते हैं। अच्छा, जब आप दीवार चीन की मिथ्स एंड रियलिटीज की बात करते हैं तो कई ऐसी मिथ्स हैं, एक तो ये मैंने कहा ना कि वो चांदवान से नजर नहीं आती, एक ये है कि दीवार चीन पे कभी शेर नहीं नजर आया, ये बिल्कुल गलत बात है। दीवार में तुम्हें एक वीडियो दिखाता हूं, ये देखो, ये देखो, शेर आ गया नजर, ये देखो यार, ये देखो ना, ये यहां से पता चलता है कि ये गलत बात है कि दीवार चीन पे कभी कोई शेर नहीं आया यार। और देखो तुम जरा कि शेर नु लोगों ने अगे लाया, शेर शेर को हर जगह ही लोगों ने अगे लगाया हुआ। और शेर दिया बावा वेखो एडिया ढिलिया हुई लगता है पिछे कुटिया भी हो। सर जी, ईंट जो है वो अव्वल लगी कि दोम लगी है? अव्वल दोम का तो पता नहीं है, लेकिन दीवार चीन में जो ईंटों की तादाद इस्तेमाल हुई है वो एक अंदाजे के मुताबिक 3 अरब 88 करोड़ है, और जो इससे मिंग डायनेस्टी से जो पहले थी वो तो इस दीवार में जाहिर है गारे का इस्तेमाल हुआ था, लकड़ी का बहुत ज्यादा इस्तेमाल था, पत्थर इस्तेमाल हुए, लेकिन मिंग डायनेस्टी के बाद जो हिस्सा बना था उसमें ईंटों को चावलों की पेस्ट से जोड़ा गया था, इसकी खूबसूरती है ये। अच्छा, वैसे ये वीडियो से तो लगता है कि चीन के टूरिज्म में इसका बहुत बड़ा हिस्सा है, दीवारें चीन का बहुत लोग नजर आ रहे हैं। भाई, चीन का अगर कुल रेवेन्यू तुम लगाओ जो सयाहत से हासिल करता है वो 550 अरब डॉलर है, और उसका एक बड़ा हिस्सा जो है वो दीवारें चीन से हासिल होता है। यानी चीन, आप बीजिंग गए और दीवारें चीन नहीं देखी, ये कमोबेश नामुमकिन बात है। चीन में सबसे मशहूर चीजें तो यही दीवारें चीन। अच्छा बहू जी, उससे ऊपर पैदल चलते हैं या कोई चीज भी चल सकती है? नहीं नहीं, पैदल जाते हैं और बुर्जियां बनी हुई हैं। अच्छा, मैंने जो एक खूबसूरती नोट की है और एक अजीबोगरीब चीज है कि जब आप जा रहे हैं, जाहिर है मौसम की गर्मी भी होती है तो अब चढ़ाई चढ़ते जाते हैं, ये तस्वीरों में भी नजर आ रहा है, तो उसमें जो बुर्जियां बनी हुई है ना वक्फे वक्फे से, आप अगर किसी एक बुर्जी में जाके काम करते हैं तो उसका स्ट्रक्चर इस तरह का है कि उसकी जो रोशनदान या खिड़कियां हैं जो हवा गुजरने के, वो इस अंदाज में तामीर की गई, पता नहीं कैसा आर्किटेक्ट है उनका, कि तेज और हवा चलती है और ठंडी यख आपको हवा लगती है। अच्छा, वैसे गर्मी है आगे पीछे, लेकिन जब आप उस बुर्जी में दाखिल होते हैं तो ठंडी हवा आपको महसूस होती है। बका तुम्हें तो वैसे भी खौफ से त्रेली आई हो। अच्छा यार, ये बनी कब थी दीवारें चीन? इसके मतलब चलो को 2-3-4 में तो होंगी, मगर अंदाजा तो होना चाहिए। अब अगर हिस्ट्री को देखा जाए तो दीवारें चीन की उम्र जो है वो 2600 साल बनती है, लेकिन जो ज्यादा करीने कयास है वो 2000 साल है, लेकिन कुछ माहिरीन ऐसे भी हैं जो ये कहते हैं कि असल जो दीवारें चीन का हिस्सा है
उसकी उम्र 500-700 साल से ज्यादा नहीं है। और इस दीवार का मकसद यह था कि जब चीन एक पूरी रियासत नहीं थी, मुख्तलिफ सूबों और रियासतों, छोटी छोटी रियासतों पर मुश्तमिल थी, तो हर शहनशाह ने अपनी यानी हिफाजत के लिए, हमला आवरों को रोकने के लिए अपने हिस्से की दीवार बनाई थी। फिर ये गालिबन मिंग डायनेस्टी में जाके उनको रिकनेक्ट किया गया था, उनको आपस में जोड़ा गया था। तो 2600 साल पुरानी भी है, यानी इसका आगाज, इसकी तामीर का वो 2600 साल पहले हुआ था। फिर मुख्तलिफ सैकड़ों सालों में बनती रही, फिर वक्फा आया, फिर बनी। और कहा यह जाता है कि यह 18वीं सदी तक इसकी तामीर का सिलसिला जारी रहा। लेकिन एक बात बहरहाल जो मैंने भी महसूस की है कि वो हिस्सा जो सयाहों की तवज्जो का मरकज है, वहां पे तो वो उसकी मेंटेनेंस पे पैसा खर्च करती है चीनी हुकूमत, लेकिन एक वो एक हिस्टोरिकल चीज भी तो है ना, जहां पर सयाह नहीं जा पाते, उनको उस दीवार को भी तो प्रिजर्व करना चाहिए था। उस तरफ मेरा ख्याल है कि बहुत कम तवज्जो है। और इस पर ये जो यूनाइटेड नेशंस का इदारा है तामीरात के हवाले से, आर्किटेक्ट के हवाले से, वो भी इस बात पे तशवीश का इजहार कर चुका है कि चीन की हुकूमत को इस तरफ भी गौर करना चाहिए। अच्छा, दीवारें चीन के हवाले से एक इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि 1989 में इसकी जो शुमाली बुर्जी नंबर 6 से 7 तक का हिस्सा था, ये पाकिस्तानी इंजीनियर्स ने रिपेयर किया था। और फिर जो चीन में पाकिस्तानी सफीर थे अक्रम जकी साहब, उन्होंने इसका 1989 में इफ्तिताह किया था। इस दीवार के ऊपर अपना गोपले पकौड़िया गोल कुछ नहीं, दूर दूर तक कुछ नहीं। मैं तो थोड़े से मैं तो थोड़े से कदम चल के, जो मैं साथ लेके आया हुआ था पेप्सी और चिप्स, वो लेके साइड पे बैठ गया था। दोस्त मेरे आगे गए थे, मैं तो बैठ गया था साइड। अरे शेर भी भूखा ही नजर आ रहा था। नाज़िम यहाँ पे लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। मुस्लिम लीग काफ के कायद मोहतरम जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब आजकल कराची के दौरे पे और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे हैं, आइए आपको सुनवाते हैं। दुश्मन मरे खुशी न करिए, सजना भी मर जाना। ये देखें, ये चौधरी साहब का जर्फ है। ये चौधरी साहब अपने कारकुनों से कह रहे हैं कि नून लीग पे सख्त वक्त आया तो खुशी ना मनाए। क्या बात, कल को किसी हम पर भी सख्त वक्त आ सकता है। ये अपने कारकुनों से नहीं कह रहा, मैं तो नून लीग वालों को वो वक्त याद करा रहा हूँ जब हमने इलेक्शन में सीटें नहीं थी ली तो इन्होंने बड़ी खुशी मनाई थी। आप कराची तशरीफ लाए हैं मुस्लिम लीगियों के इत्तेहाद के लिए, तो अभी तक की आपकी जो एक्टिविटीज है उसकी रोशनी में आप क्या देख रहे हैं, हो जाएगा इत्तेहाद? पहले से कराची आ गए बड़ी खुशी हुई है, कितने साढ़े अलावा असल कोई भी नहीं। सारी सियासी सरगर्मियां लाहौर में और आप कराची चले गए, इसीलिए कराची आए हैं जी के कराची वेला होया अजकल। वरना जेड़े सूबे में जी जाते अगे तगड़े बंदे बैठे होंगे। अच्छा, जैसे कराची में आपकी बुजुर्ग मुस्लिम लीगी रहनुमा गौस अली शाह साहब से भी मुलाकात हुई, उसमें क्या बात हुई? जी हाँ, गौस अली शाह साहब के साथ तो बड़ी अहम अमूर पे गुफ्तगू हुई। कुछ तो शेयर करें ना हमारे साथ। उन्होंने मैनु अपनी दवाइया दसिया ने, मैं उन्होंने अपनी दवाइया। मतलब यार जाहिर है सियासी वाले से गुफ्तगू हुई है। और आपका क्या ख्याल है कि बुजुर्ग जेड़ा भी मिले एक दूजे ने दवाई दस देने? जाहिर है सियासत पे गुफ्तगू हुई है, आइंदा के प्रोग्राम पे गुफ्तगू हुई है, मुस्लिम लीग को इकट्ठा करने के बारे में मामला तय हुए हैं। और ये कहा गया कि अब सारे मुस्लिम लीगों से 5-5 बंदे निकाले जाएंगे और उनकी मीटिंग होगी। अब तो फिर इसमें तखीर क्या है? बस कोई तखीर नहीं, बाकी सारी मुस्लिम लीगों ने अपने 5-5 रुकन इकट्ठे कर लिए हैं, साडा सूफी छुट्टी दे गए। आपके पास 5 बंदे भी नहीं है? नहीं, अलग सूफी पा के 5 हो जाते। वो इंशाल्लाह सारे इकट्ठे हो जाते हैं तो इजलास होगा। और जुनैद साहब, मैं यहाँ पे एक और बात बता दूं कि मेरे एक इशारे की देर है 70 आदमी
نون لیگ کے میرے ساتھ رابطے میں. 70 ارکان اسمبلی آپ کے اشارے کے منتظر ہیں جی. صرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ چوہری صاحب تھی منہ جنگلا رکھ کے سیٹی بھی جانی ہے تو اسی آ جانے. دیر کس بات کی ہے؟ میرے کو سیٹی نہیں بجن رہی. سیٹی مار دو تو آواز نہیں آتی. پتا نہیں ترکونا ڈگ پے. چوہری صاحب مبارک ہو, آپ کی پارٹی میں سابق کرکٹر سلیم ملک صاحب بھی آ گئے ہیں. اس حوالے سے تو میں ساری قوم کو مبارکباد دوں گا. اب پی ٹی آئی کو ہم انشاءاللہ بیلنس کر لیں گے. انہوں کو بھی ایک کرکٹر ہے تو ایک سارے کو بھی. چوہری صاحب کہاں عمران خان, کہاں سلیم ملک, کہاں کی مطلب ہے؟ وہ بھی 6 بالاں دا اوور کراندا سی, یہ بھی 6 بالاں دا اوور کراندا. سلیم ملک بیٹسمین تھے. اچھا ہاں, لے میں وہ انٹرویو نہیں لیا پورا رکھ لیا. میں کہ تھی دیر روٹی شوٹی کھا, میں کراچی ہو گیا واپس. ان شاء اللہ آ گئے تو اس کا انٹرویو کر دیں, پھر پتا چل جائے گا. ہے تو کرکٹر ہی نا جی وہ. اور دوسرا میں یہ بھی بتا دوں, جس دن اللہ کے فضل سے ساری مسلم لیگیں اکٹھی ہو جائیں گی, اس دن یہ جو جعلی مسلم لیگ ہے نون لیگ, اس کا پتہ بھی نہیں چلے گا. اچھا جو سر, آپ نے اپنے دورہ کراچی کے دوران ایک بہت اہم بات کہی ہے. میں معافی جانا ہوں, میں ایک اہم بات نہیں کہی, میں نے کئی اہم باتیں کہی ہیں. اتنی دور میں صرف ایک گل کرنی ہے, وہ گل کرنی ہوتی تو لاہور بھی کر سکتا ہوں. ایک تو بہت ہی اہم بات آپ نے کہی ہے نا, وہ یہ کہ آپ کو 2018 میں الیکشن ہوتا نظر نہیں آ رہا. جی نہیں نظر آ رہا, اور ڈاکٹر نے کہا کہ ایک دو ٹیسٹ کروائے پھر انشاءاللہ دیکھ دیں کیوں نہیں نظر آ رہا. میں کہ دو چھڑ کے ہوں تین ٹیسٹ کرا لو, ہوں تو سارے کو سلیم ملک بھی آ گئے. میں جب اخبار دیکھتا ہوں نا جی, تو موٹا لکھا ہو الیکشن تو پھر نظر آتا ہے, بریک لکھا ہو تو پھر نہیں نظر آتا. نہیں جو نا آپ نے فرمایا کہ آپ کو 2018 میں الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. ہاں وہ تو میں نے صحیح کہا ہے. یہ نون لیگ والے جس طرح کی سچویشن بناتے جا رہے ہیں, یہ جمہوریت کے لیے خود خطرہ ہے. اچھا یہ جمہوریت کو تباہ کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ جتنا جمہوریت کو نون لیگ والوں نے, یہ میاں برادران نے نقصان پہنچایا, کسی اور نے نہیں پہنچایا. اچھا جو سر, پھر آپ نے ایک اور پریڈکشن کی ہے کہ آپ نواز شریف کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے دیکھ رہے ہیں. جی میں الیکشن آپ کو نظر نہیں آ رہا, نواز شریف آپ کو نظر آ رہا ہے جیل کی سلاخوں کے پیچھے. یہ جو مجھے واقعی 18 میں الیکشن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, چونکہ یہ میاں برادران جس طرف کو چل نکلے ہیں, میرا خیال ہے کہ یہ جمہوریت کے لیے خود بہت بڑا خطرہ ہے. یہ یہ کیس بھی ان کے جس طرح کھل رہے ہیں جی, ابھی تو دیکھے نا یہ پناما کیس حل ہوا ہے جی, ابھی نیب کے کیس بڑے ہوئے ہیں, ان کے ادیبیہ پیپر مل کا کیس بڑا ہوا ہے, اور اوپر سے جو طاہر القادری صاحب واپس آ رہے ہیں وہ بھی انصاف مانگ رہے ہیں, فیصلہ مانگ رہے ہیں کیس کا. میں تو کہوں گا کہ یہ جتنی دیر تک طاہر القادری صاحب والے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا, طاہر القادری صاحب کا نام ای سی ایل میں ڈال دینا چاہیے. یہ کیا بات, وہ ادھر رہیں گے تو فیصلہ ہوگا, رولا رولا پا کے نکل جاتے ہیں تو پھر کیس ٹھنڈا ہو جاتا ہے. مطالبے کی تو کوئی منطق نہیں ہے نا. یہ فیصلہ ہر کیس کا فیصلہ ہونا چاہیے. ہم تو ملک کی بہتری کے لیے نکلے ہوئے ہیں, عوام کی بہتری کے لیے نکلے ہیں. یہ جو میں کراچی آیا ہوں یہ بھی میں عوام کی بہتری کے لیے آیا ہوں. اچھا دیں جی گھنٹے ہو, کراچی میں اور اسٹوڈنٹ بریانی کھانا ہے. یہ ساری مسلم لیگوں کو اکٹھا کریں گے تو اس میں عوام کی اور ملک کی بہتری ہے. میں تو جنید صاحب ساری پارٹیوں کو دعوت دے رہا ہوں, بلکہ میں تو کلفٹن بھی گیا ہوں, کلفٹن والے لاہور آئے ہوئے. کلفٹن تو گئے ہو تو گھوڑے تے بیٹھے سو.
नहीं बेटा, पहले घोड़े को मुस्लिम लीग में शामिल करेंगे, फिर घोड़े पे बैठेंगे। किस मुंह नाल केड़ी गल करन दे गौरी साहब? एक दी गौरी साहब तुसी अपने मुंह ते भी गौरी कीता है? गौरी किया तो फिर साथ ही सॉरी कर लिया। इंडिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा, कल नुसरत फतेह अली खान साहब की बरसी थी और मेरे जहन में आ रहा था कि हमारा ये जो नया सेगमेंट है स्टार फैमिली, एक ही फैमिली में बहुत सारे स्टार्स, तो नुसरत फतेह अली खान साहब खुद, उनके बारे में तो ये कहा जाता है कि वो पाकिस्तान के पहले ऑफिशियली रिकग्नाइज्ड इंटरनेशनल स्टार थे। वाह, क्या पाकिस्तान की तारीख में पहले थे जिनको इंटरनेशनली रिकग्नाइज किया गया। जी जी जी, और वो भी बाकी स्टार फैमिली है। हाँ, स्टार फैमिली में उनके वालिद साहब जो थे फतेह अली खान साहब, वो भी बहुत बड़े फनकार हुए हैं, और उनके चचा मुबारक अली खान साहब, फतेह अली खान और मुबारक अली खान दोनों भाई थे, और इनके वालिद साहब फतेह अली खान साहब थे। और फतेह साहब के मुतल्लिक ये मशहूर है कि पहला प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस जो है ना जी, हुकूमत की तरफ से सदारती अवार्ड, वो फतेह अली खान साहब को मिला था। क्या बात! फतेह अली खान साहब 1901 में जलंधर में पैदा हुए थे। जी जी जी, और फतेह अली खान साहब जो है ना जी, उनकी एक खास खूबी जो आजकल की नस्ल को नहीं पता, अल्लामा इकबाल का कलाम जो है ना जी, हाँ जी, वो फतेह अली खान साहब ने गाया है पहली दफा। बल्कि अल्लामा साहब जो है ना जी, वो बाकायदा इस चीज का नोटिस करते थे कि फतेह अली खान ने मेरा कलाम जो गाया है वो बहुत अच्छा गाया है, और उसे बाकायदा पॉपुलैरिटी देने में इसका हिस्सा है। ये दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा किया। जी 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 जी, बल्कि शिकवा जवाब शिकवा भी फतेह अली खान साहब ने गाया, तो ये लोगों में बड़ा पॉपुलर हो गया। और इकबाल का कलाम को मौसीकी के सुरों में ढालना कोई आसान काम नहीं था, खास तौर पर कवाली के सुरों में ढालना। बल्कि अल्लामा ने बहुत खुले दिल के साथ इस बात का एतराफ किया था, और दोनों भाइयों को मुखातिब करते हुए कहा था कि मेरी शायरी इससे पहले कॉलेजों और यूनिवर्सिटियों तक सिर्फ महदूद थी, आप लोगों ने मेरे कलाम को पूरे हिंदुस्तान में फैलाया। अच्छा जी, उसके बाद आ जाएं आप इस स्टार फैमिली के दूसरे स्टार की तरफ, तीसरे फतेह अली खान, मुबारक अली खान, और अब आ जाएं नुसरत फतेह अली खान। तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा डोलना, तेरे बिन नहीं लगता दिल मेरा डोलना। ये ऐसा फनकार हुआ है कि जिसने वालदैन भी अपने बुला दिए लोगों को, और इतना पॉपुलर, ये तुमने बड़ा अच्छा फिक्रा पहले कहा कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पहला स्टार जो पाकिस्तान का है ना जी, वो नुसरत फतेह अली खान। नुसरत फतेह अली खान साहब 1948 में, मेरा ख्याल है 13 अक्टूबर को 1948 में फैसलाबाद जो उस वक्त लायलपुर था, यहाँ पैदा हुए थे। और इनका असल नाम जो है ना जी, वो परवेज फतेह अली था। पेजी पेजी के नाम से इनको घर में बुलाया जाता था, और इन्होंने फिर अपना नाम एज फनकार नुसरत फतेह अली रखा। अच्छा, और नुसरत साहब जो है ना जी, इनके वाले साहब इनको डॉक्टर बनाना चाहते थे। अच्छा, देखो ना जरा, रब ने जो किस्मत में लिखा होता है इज्जत वकार, वो अब नुसरत फतेह अली खान साहब, मेरा ख्याल है अमेरिकी डॉक्टर भी इस बंदे के फैन है। हमारे गौरी साहब के पेरेंट्स जो थे, वो गौरी को एरोनॉटिकल इंजीनियर बनाना चाहते थे। इनका तो फिर एरोनॉटिक ठीक नहीं था, इसलिए ये फिर इंजीनियर ना बन सके। नुसरत साहब भी चूंकि वालिद साहब की वजह से मौसीकी की तरफ ही ज्यादा रागब थे, और स्टूडेंट इतने को शाइनिंग नहीं थे, ज्यादा दिलचस्पी उनको गायकी में ही थी। और फिर उन्होंने 16 साल की उम्र में अपने वालिद साहब के चेलम में, वालिद साहब उनके 1964 में फतेह अली खान साहब फौत हुए, और पहली परफॉर्मेंस जो है ना जी चेलम पे उनके, फिर बल्कि ये ऐसी एक तरतीब बन गई कि हर उनकी बरसी पे, फतेह अली खान साहब की बरसी के ऊपर, सारे पाकिस्तान के बल्कि हिंदुस्तान के भी बड़े फनकार यहाँ आते थे और फतेह अली खान साहब की बरसी पे गाते थे। सिर्फ गुलूकार ही नहीं, म्यूजिशियन भी, म्यूजिक के हवाले से भी जो टॉप के लोग थे ना जी, वो फतेह अली खान साहब की बरसी गाया।
नुसरत साहब के हवाले से तारफ थोड़ा सा, तो किसी तारफ के तो मोहताज है नहीं, मगर जिक्र थोड़ा सा जरूरी है कि नुसरत साहब पहले बंदे हैं जिनको फिर इंडिया मगर लग गया, बाकायदा मगर लग गया। वैसे तो सलामत खान साहब, नजाकत खान साहब बहुत बड़े लोग हुए हैं, अमानत अली खान साहब, उनको भी इंडिया वालों ने बाकायदा सुना है और उनसे सीखा है, मगर नुसरत फतेह अली खान साहब के पीछे तो इंडिया की पब्लिक भी लग गई ना जी, हलाल हला करके। इन्होंने फिर मौसीकी तरतीब दी इंडिया की, कई फिल्मों की, कई गानों की, इनकी मौसीकी पे बनाई हुई मौसीकी पे, धुन पे लता साहिबा ने अपना, आशा भोसले ने गाया भी। फिर इनकी पॉपुलैरिटी में जो बहुत एकदम इजाफा हुआ कि वहां के एआर रहमान, जिनको बाद में अपना ये एकेडमी अवार्ड जो होता है हॉलीवुड का जी, जिसे ऑस्कर अवार्ड कहते हैं, वो अवार्ड भी लिया एआर रहमान ने। एआर रहमान बड़ा नामवर उधर बंदा बन चुका था, उसके बावजूद उसने नुसरत साहब की बाकायदा शागिर्दी इख्तियार की। अच्छा, वैसे तो पहली दफा जो इंडिया गए हैं ना जी नुसरत साहब, राज कपूर जो थे इंडिया के बहुत बड़े सितार, उनका जो बेटा रशि कपूर, जिनका अब बेटा रणबीर कपूर बड़ा हिट हीरो बना हुआ है, वो रशि कपूर की शादी थी ना जी, तो राज कपूर साहब ने इनकी ये कवाली कहीं सुनी नहीं मैं जाना जोगी दे नाल, बड़ी हिट कवाली थी, तो उन्होंने राज कपूर साहब ने मोहम्मद अली फिल्म स्टार जो थे हमारे मरहूम, उनसे राबता करके पूछा कि ये किसने गाया है। उन्होंने बताया कि हमारा स्टार है इस वक्त चढ़दा सूरज नुसरत फतेह अली खान, उस वक्त ताजे ताजे पॉपुलर इधर हो रहे थे। तो राज कपूर साहब ने फिर कहा कि अली साहब मेहरबानी करें, इन्हें कहें कि मेरे बेटे की शादी पे शिरकत करें। पहली दफा उधर गए थे, उधर फिर सुनाया इन्होंने, और सारे इंडिया के आर्टिस्ट उधर इकट्ठे हुए हुए थे, वो सारे बड़े फैन हो गए इनके। और नुसरत साहब के हवाले से सब जानते हैं कि हॉलीवुड की फिल्मों की मौसीकी भी थी, उसमें आलाप भी उनके, उनकी गायकी भी शामिल की गई बाकायदा हॉलीवुड की फिल्मों में, गोरों ने भी उनको। और एक चीज जो मैंने खुद अपनी आंखों से देखी हुई है जी, लंदन में दीवार पे इनके प्रोग्राम का पोस्टर लगा हुआ था और उसके आले दुआले इनकी फोटो देख के जो अंग्रेज इनको खड़े होके सड़क के ऊपर दादे दे रहे थे, बाकायदा इनको सुनने के लिए जब भी बाहर तशरीफ ले जाते थे गाने के लिए फंक्शन के लिए, इनको सुनने के लिए गोरे बहुत बड़ी तादाद में आते थे और उठ के इनकी गायकी के ऊपर बड़ा डांस किया करते थे गोरे। और मेरा ख्याल है कि जब बीमार हुए थे तो 1997 में वो अमरीका ही इलाज की गर्ज से जा रहे थे जब लंदन में काम किया था और वहीं उनका इंतकाल हो गया था। इनके साथ इस स्टार फैमिली में नुसरत साहब के साथ इनके मुबारक साहब के बेटे मुजाहिद मुबारक भी बैठा करते थे जी, वो भी कभी कभी आवाज लगाते थे, वो उनका इतना नाम नहीं हुआ क्योंकि जब नुसरत फतेह अली बोर्ड बना है पूरा मौसीकी का तो निके पौधे फिर नजर ही नहीं आए। साथ इनके फर्रख फतेह अली खान, इनके सके भाई जो राहत फतेह अली खान इस वक्त स्टार है इस फैमिली का और बड़ा बड़ा स्टार है जी। उसके वालिद साहब अच्छा फर्रख फतेह अली खान जब वो भी साथ हारमोनियम पे बैठते तो बड़ा अच्छा हारमोनियम बजाते थे। अब राहत फतेह अली खान अगली पीढ़ी है, राहत फतेह अली खान के मुतलक तो आज की नस्ल भी जानती है, ऐसा फनकार भी इस वक्त हिंदो पाक में कोई नहीं पाया जाता। ये था आज का हस्बे हाल, खुश रहें, खुश रखें, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल, अल्लाह हाफिज़।